बिना खुलवाए मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ कैसे बढ़ा सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। आपके मोबाइल में कोई कचरा या मिट्टी चली जाती है आपके स्पीकर में, तो आज मैं आपको बताऊंगा। अगर आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज़ बिल्कुल धीरे हो चुकी है, स्लो हो चुकी है, बहुत कम आवाज़ आपके स्पीकर से आती है, तो इस वीडियो में बहुत ही अच्छी तरीके से बताने वाले हैं कि स्पीकर की आवाज़ को कैसे तेज़ करते हैं बगैर मोबाइल खुलवाए। दुकान पर मोबाइल आपको खुलवाना नहीं है, घर पर ही आप जो है स्पीकर की आवाज़ तेज़ कर सकेंगे। आज मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से इस वीडियो में समझाने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप वीडियो को देखिए। अगर वीडियो को आप आगे पीछे करेंगे तो आप समझ नहीं पाएंगे कि आप जो है स्पीकर की आवाज़ कैसे तेज़ की जाती है। बिल्कुल सिंपल तरीके से सेटिंग से जो है आप अपने स्पीकर की आवाज़ जो है साफ़ कर सकेंगे और आपका स्पीकर अच्छी तरीके से साफ़ भी हो जाएगा। क्या क्या सेटिंग करनी है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया छोटे भाई समझकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे दोस्त। बहुत ही मेहनत से हम वीडियो आपके सामने बनाकर जो है लेकर आते हैं। तो सिंपली आपको क्या क्या करना होगा, सिंपली आपको इस तरीके से बैक आना है, होम स्क्रीन पे आना है अपनी, और यहाँ पर अपने मोबाइल में प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करते ही यहाँ पर आपको सर्च बार में डाल लेना है। इस तरीके से मैं आपको बताऊँगा, वॉल्यूम, इस तरीके से बूस्टर, इस तरीके से यहाँ पर डाल लेना है। अब आपको ये वाला ऐप जो है डाउनलोड कर लेना है। जैसे देख सकते हैं हमारे मोबाइल में पहले से ये डाउनलोड है, इसलिए यहाँ पर ओपन का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आपको यहाँ से बैक आना, इस ऐप को ओपन कर लेना है। अब इस ऐप में आपको अच्छी तरीके से समझना है, वीडियो को पूरा देखना है, तभी जो आप समझ पाएंगे कि स्पीकर की आवाज़ जो है कैसे तेज़ करते हैं। तो सिंपली आपको यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है, जो आपने जो है ऐप डाउनलोड किया है। अब यहाँ पर इस तरीके से 50 आपको दी जाएगी। यहाँ पर वॉल्यूम जो है वो यहाँ पर 50 आपको मिलेगा। तो यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर 60 कर लेना है, यानी कि 60 कर लेना है। 60 करने के बाद अब यहाँ पर अपने फ़ोन में सॉन्ग बजाकर या किसी से बात करके देख सकते हैं। अगर आपके मोबाइल की आवाज़ थोड़ी सी बड़ी है तो सिंपली आपको यहाँ पर 17 कर लेना है। 17 के बाद 18 तक आपकी लिमिट है, 19 नहीं करना। 19 तक जो है हमारे मोबाइल की बहुत ही तेज़ आवाज़ हो जाएगी और हमारा स्पीकर फट सकता है। इसलिए हमको 18 या 17 जो है आवाज़ हम अपनी 80 या 70 आवाज़ यहाँ पर रखना है। तो सिंपली आपको पहले 70 रख के अपने फ़ोन के सॉन्ग बजा लेना। अगर आपको कम आवाज़ लग रही है तो 70 यहाँ से आप कर सकते हैं। 70 करने के बाद 18 तक आपको जो है 80 तक लिमिट दी जाएगी। उसके बाद आपको आवाज़ तेज़ करने की लिमिट नहीं मिलेगी, क्योंकि आपके फ़ोन का स्पीकर फट सकता है। तो अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं दूसरी वीडियो में। धन्यवाद।